अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये देखें किसी प्लम्बर भाई ने ये पैप फ्लोशन के बगैर ऊपर से जो है ना ज़रब लगाई है और नीचे से परनाला फट गया है। और देखें इसका पानी सारा छत में फैल जाता है और पूरी छत जो है ना लीकेज हो जाती है। ये देखें गाइस, कितना बड़ा नुकसान किया है, छोटी सी गलती से कितना बड़ा नुकसान हुआ है। भाई ने बहुत खर्चा किया था और सारी टाइल मार्बल ख़राब हो गई है। और ये देखें अब हम इसको नीचे